बहुत बहुत धन्यवाद। आखिरी में एक छोटा सा बंद का एक छोटा सा गीत लिखा है, बिल्कुल लेटेस्ट है, वो मैंने कहीं नहीं सुनाया है, तो मैं चाहता हूँ कि पहली बार आपको मंच से सुना दूं। एक ही बंद लिखा है, अगर हो सका आपने थोड़ी सी अगर अच्छी दाद दे दी तो मैं एक और बंद और गाँव में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है, क्या अंतर पाया जाता है शहर और गाँव में, छोटा सा मैं आपको वर्णन करके बताता हूँ, सुनिए। मजा नहीं ऐसी कूलर में, मजा नहीं ऐसी कूलर में जो पीपल की छांव में होता है, शहर में ऐसा कुछ भी नहीं जो गांव में होता है। मजा नहीं ऐसी कूलर में जो पीपल की छांव में होता है, शहर में ऐसा कुछ भी नहीं जो गांव में होता है, शहर में ऐसा कुछ भी नहीं जो गांव में होता है। और एक छोटा सा वर्णन आपकी नजरों के सामने से गुजरा होगा, देखेगा कि सर पे रखती मटकी वो तालाब से पानी लाती। बासा बहुत मुस्कुरा के दांत दे रहे हैं मुझे, ऐसा लग रहा है उनके जीवन उनके सामने का ही दृश्य। सुनिएगा कि सर पे रखती मटकी वो तालाब से पानी लाती, और देखो उसको ना देखो चाहे फिर भी वो शर्माती। ये कहां हमारे शहर में है, टी शर्ट में और इतने इतने मतलब देखने में शर्म आती है। गांव में देखो आज में पूरी फुल ड्रेस की परंपरा है, मतलब ये कंडीशन है कि ससुर जी को मतलब कई वर्षों बीत जाते हैं बहू का चेहरा देखे, और शहरों में देखो आप आंख मिला के बात करती है, और ये कंडीशन रहती है कि ससुर को भी नजर झुकाना पड़ती है। क्या हुआ, तब लिखता हूं मैं सुनेगा कि सर पे रखती मटकी वो तालाब से पानी लाती, और देखो उसको ना देखो चाहे फिर भी वो शर्माती, और नजरें उसकी तीखी तीखी जैसे के तलवार, नजरें उसकी तीखी तीखी जैसे के तलवार, और कंधों पे दुपट्टा उसके एड़ी तक सलवार, कंधों पे दुपट्टा उसके एड़ी तक सलवार। और एक लाइन में पूरा निचोड़ लिख रहा हूँ, बहुत बड़े कंधों पे दुपट्टा उसके एड़ी तक सलवार, तालाब किनारे पड़ी हुई, तालाब किनारे पड़ी हुई जो नाव में होता है, शहर में ऐसा कुछ भी नहीं जो गांव में होता है। मजा नहीं ऐसी कूलर में जो पीपल की छांव में होता है, शहर में ऐसा कुछ भी नहीं जो गांव में होता है। बहुत बहुत धन्यवाद, आप आगे पर जोरदार ताली। और पहले मैं कहना चाहता हूँ कि पुश्तैनी हवेली जहाँ थी वो जमीन वहां भी लगती है, क्या है गांव में शहर कि पुश्तैनी हवेली जहाँ थी वो जमीन वहां भी लगती है, दादी की मुंह की बातें अब ताजी कहानी लगती है, और लड़खड़ा के जिस आंगन में गुजारा वो बचपन, लड़खड़ा के जिस आंगन में गुजारा था मैंने वो बचपन, उस बचपन के आगे अभी एक फीकी जवानी है।